अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ट्रैक्टर और ट्रॉली पानी में किस तरह डूब जाते हैं। तो ये नाज़रीन ये है चनाब दरिया चनाब का पानी जहाँ पर इंडिया वालों ने 2,50,000 क्यूसेक पानी दाखिल कर दिया था, जिसकी वजह से लोग वहाँ से नकल मकानी करके दूसरी तरफ जा रहे थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रैक्टर और ट्रॉली दोनों पानी के अंदर डूब चुके हैं और लोग बचाने के लिए वहाँ पर जा रहे हैं। तो ये दोस्तों इंडिया वालों की बदमाशी है। अल्लाह इनसे इनके कर्मों का हिसाब ला